नमस्कार दोस्तों, आज हो चुकी है 15 अप्रैल 2020 और स्वागत है आपका हमारे चैनल पीकेजे न्यूज़ में। आज हम बात करेंगे जो भी मुख्य ताज़ा खबरें हैं आज की उनके बारे में। उससे पहले हम आपको हाइलाइट्स बता देते हैं कि हम किन किन खबरों के बारे में बात करेंगे। तो दिल्ली के मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल के द्वारा एक बहुत बड़ा बयान दिया गया है, उसके बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे। उसके बाद अमेरिका से दो बड़ी खबरें आ रही हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। महाराष्ट्र से एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, उसके बारे में हम आपसे विस्तार में बात करेंगे। और आज प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा राष्ट्र को संबोधित किया गया था, उससे संबंधित जितनी भी महत्वपूर्ण बातें हैं वो हम आपसे इस बारे में बात करेंगे। और श्रमिकों के कल्याण के लिए केंद्र सरकार क्या कर रही है, इस बारे में हम एक बहुत बड़ी खबर आ रही है उससे बात करेंगे। स्वास्थ्य मंत्रालय से एक बहुत बड़ी खबर आ रही है। और सबसे बड़ी बात, ट्रेनों से संबंधित रेल मंत्रालय द्वारा आधिकारिक बयान दे दिए गए हैं। मैं आपको इस वीडियो में विस्तार पूर्वक बताऊंगा कि ट्रेनों की क्या स्थिति है। किसी भी तरह की अफवाह में ना पड़ें। ट्रेनों से संबंधित जानकारी के लिए वीडियो पूरा देखें। आपकी सारी जो भी जानकारी है, जो भी समस्या है, वो सारी इस वीडियो में मैं समाप्त कर दूंगा। सब आपको पता लग जाएगा इस वीडियो में कि ट्रेनें कब से चलेंगी, क्या स्थिति है, क्या नहीं है। और एक आखिरी न्यूज़ जो है वो है WHO से। तो WHO से जो संबंधित आ रही है वो बताएंगे आपको। और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अब कि आखिर कोरोना वायरस का जो आंकड़ा क्या है, पूरे विश्वव्यापी आंकड़ा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की। पहले सबसे बात करते हैं कोरोना वायरस के जो पूरे विश्व में केस हैं वो हो चुके हैं 19,79,853। जी हाँ, लगभग 20 लाख केस पूरे विश्व में कोरोना वायरस के हो चुके हैं। अगर हम मौतों की बात करें तो 1,24,918 मौतें अब तक पूरे विश्व में हो चुकी हैं इस वायरस से। और अगर जो संक्रमण से सही हुए हैं, जो संक्रमित थे लेकिन सही हो गए, उनकी संख्या है 4,65,566। ये थी पूरे विश्व की बात। अब हम बात करते हैं भारत में क्या आंकड़े चल रहे हैं, भारत की स्थिति कहाँ तक है, ये कोरोना वायरस भारत में किस प्रकार फैल रहा है। तो चलिए बात करते हैं भारत की। भारत में जो है टोटल केस हैं इस वक्त 10,815 और जो मौतें हुई हैं वो हो चुकी हैं 353 मौतें टोटल हो चुकी हैं। और अगर सही जो हुए हैं वो हुए 1190। सबसे ज़्यादा केस है वो है महाराष्ट्र में 2334 केस हैं। पहले स्थान पर महाराष्ट्र चल रहा है, सबसे ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है वहाँ पे कोरोना वायरस। दूसरे स्थान पर दिल्ली है जहाँ 1510 केस हैं। तीसरे स्थान पर तमिलनाडु है जहाँ 1173 केस हैं। चौथे स्थान की बात करें तो राजस्थान में 873 केस हैं। मध्य प्रदेश यानी MP में है 604 केस। तेलंगाना में 562 केस हैं। उत्तर प्रदेश की बात करें, उत्तर प्रदेश में 558 केस हैं। गुजरात की बात करें हम, गुजरात में 539 केस हैं। केरल में 379 केस हैं। जम्मू कश्मीर में 270 हैं। तो इस प्रकार देख लीजिए आप जो, लेकिन जहां स्थिति गंभीर है वो जो राज्य हैं वो है महाराष्ट्र, दिल्ली, तमिलनाडु, राजस्थान, मध्य प्रदेश। और उत्तर प्रदेश में भी धीरे धीरे बढ़ रहा है। अब चलिए शुरुआत करते हैं। अब आगे की न्यूज़ की तरफ चलते हैं। पहली जो ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है वो आ रही है PM मोदी ने देश से मांगे 7 वचन, कहा गरीबों की देखभाल करें। जैसा कि हमको सबको पता है कि आज प्रधानमंत्री ने राष्ट्र को संबोधित किया था, उन्होंने कहा था कि जो लॉकडाउन है वो 3 मई तक बढ़ा दिया गया है। ये सभी को पता है कि स्थिति बहुत गंभीर है, इसलिए प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा जो लॉकडाउन है वो 3 मई तक बढ़ा दिया गया है। इसी बीच उन्होंने कहा है कि वो भारतवासियों से 7 वचन चाहते हैं। ये 7 वचन क्या है मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। 7 वचन में जो पहला वचन है वो ये कह रहे हैं कि अपने घर के जो बुजुर्ग हैं उनका विशेष ध्यान रखें। ऐसे व्यक्ति जिन्हें पुरानी बीमारी हो, क्योंकि जो कोरोना वायरस है वो जो बूढ़े बुजुर्ग लोग हैं उन पर ज़्यादा असर कर रहा है, इसलिए उन्होंने कहा है कि जो घर के बड़े बुजुर्ग हैं उनका विशेष ध्यान रखें। लॉकडाउन और सामाजिक दूरी की लक्ष्मण रेखा का पूरी तरह पालन करें। घर में बने फेस कवर या मास्क का अनिवार्य रूप से प्रयोग करें। तीसरा जो है वो है अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए आयुष मंत्रालय द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करें। गर्म पानी पिएं, काढ़ा पिएं और इनका निरंतर सेवन करते रहें। चौथा जो वचन मांगा है वो है कोरोना संक्रमण का फैलाव रोकने में मदद करने के लिए आरोग्य सेतु मोबाइल ऐप जरूर डाउनलोड करें और दूसरों को भी इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए प्रेरित करें। अगर इस ऐप की बात करें, आरोग्य सेतु जो मोबाइल ऐप है, मैं अपने डिस्क्रिप्शन में जो है इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। 5वें वचन की हम बात करते हैं, जितना हो सके उतने गरीब परिवार की देखरेख करें, उनके भोजन की आवश्यकता की पूर्ति करें। जी हाँ दोस्तों, ये हम सबका कर्तव्य बनता है कि इस वक्त जो दिहाड़ी मजदूर हैं, बेचारे जो श्रमिक हैं, उनकी स्थिति बहुत दयावह हो गई है, तो उनकी देखभाल करना और कुछ नहीं हो सकता, हमसे जितना हो सकता है हम उतना कर सकते हैं।
भोजन की आवश्यकता ही पूर्ति कर सकते हैं। छठे जो वचन है उसकी बात करते हैं, अपने व्यवसाय, अपने उद्योग में अपने साथ काम कर रहे लोगों के प्रति संवेदना रखें, किसी को नौकरी से ना निकालें। और सातवां जो वचन है वो ये कहा गया है कि देश के कोरोना योद्धाओं, हमारे डॉक्टर, नर्सेज, सफाई कर्मी, पुलिस कर्मियों का पूरा सम्मान करें। ये इसलिए कहा गया है कि पिछले कुछ दिनों में डॉक्टरों के साथ गलत व्यवहार किया जा रहा है और कई जगह पुलिसकर्मी पर भी हाथ उठा दिए जा रहे हैं, तो वो चीज़ सही नहीं है। ये हमारी देखभाल के लिए ही है, तो इनका पूरा सम्मान करना भी हमारा कर्तव्य है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले ब्रेकिंग न्यूज़ की तरफ। अगली जो खबर आ रही है वो है प्रधानमंत्री मोदी ने जो आज बात कही थी, आज जो राष्ट्र को संबोधित किया था, उनमें ये महत्वपूर्ण बात ये कही थी कि जहाँ पर हॉट स्पॉट नहीं है वहाँ पर 20 अप्रैल के बाद ज़रूरी रियायतें दे दी जाएंगी। जी हाँ दोस्तों, जहाँ जहाँ कोरोना हॉट स्पॉट नहीं है, यानी कि ज़्यादा जो नहीं फैल रहा है, उस जगह 20 अप्रैल के बाद से कुछ रियायतें दी जाएंगी। ये प्रधानमंत्री मोदी ने बोला है। इसके साथ ही हमें यह ध्यान रखना है कि ये हॉट स्पॉट नहीं बनने चाहिए। तो ये बात ध्यान रखिए कि 3 मई तक जो है लॉकडाउन है, लेकिन जहाँ पर ये फैल नहीं रहा है, जहाँ पर कम है, वहाँ पर कुछ रियायतें देने का मतलब ये है कि काफ़ी चीज़ें शुरू कर दी जाएंगी। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगली ब्रेकिंग न्यूज़ की तरफ। जो अगली जो खबर आ रही है वो आ रही है अमेरिका से। अमेरिका में फंसे H1 वीज़ा धारकों को राहत, अधिक समय तक ठहरने की मिलेगी अनुमति। जी हाँ दोस्तों, H1B वीज़ा जो है उनको पहले ठहरने की अनुमति नहीं मिल रही थी। ट्रंप ने एक बयान में कहा था कि जो भी H1B वीज़ा वाले हैं वो अपने देश चले जाएं, लेकिन अब यहाँ पर ये बोल दिया गया है कि कोरोना वायरस के कारण जो अटक गए हैं उनको लिए थोड़े दिन तक आप रह सकते हो। और इस कारण से भारत के काफ़ी जो लोग हैं वो वहाँ पे जॉब करते हैं, नौकरियाँ करते हैं, और H1 वीज़ा बहुतों के पास है। इसलिए ये भारत के लिए एक बहुत सुकून की बात है कि जो वहाँ भारतीय फंसे हुए हैं वो कुछ दिन और अधिक ठहर सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर जो है वो है अमेरिका ने भारत को मिसाइल और टॉर्पीडो देने को मंजूरी दे दी है। जी हाँ दोस्तों, ये बात करते हैं भारतीय नौसेना के P-8I एयरक्राफ्ट के लिए हार्पून मिसाइल और टॉर्पीडो जो है वो अमेरिका भारत को देगा। और ये जो है 12,000 करोड़ रुपए में अमेरिका भारत को 10 मिसाइल और 19 टॉर्पीडो देगा। ये बहुत बड़ी बात है भारत के लिए भी। और ये टॉर्पीडो भारतीय नौसेना को P-9I एयरक्राफ्ट के लिए ज़रूरत थी और अब अमेरिका से भारत ये चीज़ खरीद रहा है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगली ब्रेकिंग न्यूज़ की तरफ। अगली जो खबर आ रही है वो आ रही है दिल्ली से। दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, वो ये कह रहे हैं कि ट्रेन और बस चलने की अफवाह पर ध्यान नहीं दें, साजिश चल रही है। अरविंद केजरीवाल ने एक बयान में कहा है कि बहुत लोग हो सकते हैं जो अफवाह फैला रहे हैं, इसलिए सबको ध्यान देने की ज़रूरत है। ये दिल्ली में काफ़ी लोग बाहर से जॉब करते हैं, काफ़ी दिहाड़ी मजदूर हैं और जो घर जाना चाह रहे हैं वो परेशान हो रहे हैं। तो अरविंद केजरीवाल ने बोल रहा है कि आप 3 मई तक रुक जाइए, घर जाने की जल्दबाजी मत कीजिए। ट्रेन बस चलाने की अफवाह जो है वो खूब उड़ रही है। आप नेट पर देख लीजिए, हर रोज़ वीडियो बन रहे हैं कि आज से ट्रेन चलेगी, आज से बस चलेगी, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। फिलहाल कोई आवागमन का साधन नहीं चलाया जा रहा है, इसलिए किसी भी अफवाह पर ध्यान नहीं दें। और जो है दिल्ली की हालत कोरोना के मामले में आप सब देख लीजिए, 1561 मामले हो चुके हैं दिल्ली में और पिछले 24 घंटे में 51 नए मामले आ चुके हैं। इसलिए केजरीवाल ने ये कहा है कि कोई भी अफवाह पर ध्यान नहीं दे, फिलहाल कोई ट्रेन और बस नहीं चल रही है। चलिए बढ़ते हैं अगली ब्रेकिंग न्यूज़ की तरफ। अगली जो खबर आ रही है वो आ रही है मुंबई से। मुंबई के बांद्रा स्टेशन पर झुग्गी बस्तियों में रहने वाले लोगों की भीड़ जमा हुई, पुलिस से कहा हमें अपने गांव वापस जाने दो। अभी शाम की ही बात है कि मुंबई में बांद्रा एक जगह है, वहाँ पे जामा मस्जिद के पास लगभग 15,000 लोग इकट्ठे हो गए, ऐसा आंकड़ा बता रहा है। उसको पुलिस ने बाद में लाठीचार्ज किया और वहाँ से हटाया गया है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा कोरोना वायरस फैल रहा है और इस तरह की जो चीज़ें हैं वो सही नहीं है। इससे कोरोना वायरस और अधिक फैल सकता है और एक बार इस तरह से अगर कोरोना वायरस फैल गया तो ये रुकेगा नहीं। तो ये बहुत ही गंभीर समस्या थी। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगली ब्रेकिंग न्यूज़ की तरफ। अगली जो खबर है वो है श्रमिकों के लिए। श्रमिकों की समस्याओं के समाधान के लिए सरकार ने बनाए 20 कंट्रोल रूम। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने 20 कंट्रोल रूम बनाए हैं। ये जो कंट्रोल रूम है इससे कॉल सेंटर बनाए गए हैं, यहाँ से कोई भी व्यक्ति फ़ोन, व्हाट्सएप और ईमेल के द्वारा संपर्क कर सकता है। ये क्यों बनाया गया? लॉकडाउन के कारण पूरे देश भर में जो श्रमिक हैं, मजदूर हैं, उनकी समस्याएं जो आ रही हैं उनको समाधान करने के लिए सरकार ने 20 कंट्रोल रूम बनाए हैं और ये कंट्रोल रूम जो है लेबर कमिश्नर ऑफिस के तहत बनाए गए हैं। इसमें जो
लेबर हैं, जो भी हैं, जिनकी जो भी समस्या है वो वहाँ फ़ोन करके या व्हाट्सएप के द्वारा जितनी भी अपनी जो समस्याएं हैं वो बता सकते हैं, और ज़रूरतमंद लोग हैं उनको समय से राहत मिलना सुनिश्चित किया जाएगा। ये जो सरकार है वो पूरी तरीके से प्रतिबद्ध है इस कोरोना वायरस से लड़ने के लिए। अगली जो खबर आ रही है वो आ रही है रेलवे मंत्रालय से। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत बड़ी खबर है। मैं भी पिछले काफ़ी दिनों से देख रहा हूँ कि हर कोई वीडियो बना रहा है, हर कोई ये कह रहा है कि आज से ट्रेन चलेगी, कल से ट्रेन चलेगी, 15 ट्रेन चलेंगी, 20 ट्रेन चलेंगी, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था। सब की सब कोरी अफवाह थी। आज उन सभी चीज़ों पर जो है मैं आपको बताता हूँ कि सभी यात्री ट्रेनें 3 मई तक बंद कर दी गई हैं। कोई भी ट्रेन नहीं चल रही है, 3 मई तक लॉकडाउन है। इसके बाद रेल विभाग ने ये जो है आदेश जारी किया है कि 3 मई तक कोई ट्रेनें चलाने का फैसला नहीं किया गया है। कोई भी ट्रेन 3 मई तक नहीं चलेगी, तो किसी भी अफवाह में ना पड़े। कोई भी ऐसी न्यूज़ हो, कोई भी ऐसी खबर आपके पास आ रही है या व्हाट्सएप पे आ रही है या कोई वीडियो भेज रहा है आपको कि आज ट्रेन चलेंगी, कल ट्रेन चलेंगी, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। हालांकि 14 अप्रैल तक IRCTC जो है वो बंद कर रखा था, लेकिन 15 अप्रैल तक टिकट बुक कराने के लिए इन्होंने चालू कर रखा था, लेकिन अब वो भी बंद कर दिया है इसे। और अब 3 मई तक कोई भी ट्रेन नहीं चल रही है। ये आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए, किसी भी अफवाह के चक्कर में ना पड़े, बाहर ना निकलें। कोई भी ट्रेन नहीं चल रही है। ये एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। रेल मंत्रालय ने ऑफिशियली कहा है कि 3 मई तक हम कोई भी ट्रेन नहीं चलाएंगे। चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगली जो बड़ी खबर है वो आ रही है स्वास्थ्य मंत्रालय से। स्वास्थ्य मंत्रालय ये कह रहा है कि पिछले 24 घंटे में भारत में 1211 नए मामले आ चुके हैं। देखिए दोस्तों, बात करें कि देश में जो है पूरी तरीके से हम कोरोना से लड़ने के लिए तैयार हैं। हमारी पूरी सरकार है, राज्य सरकार है, केंद्र सरकार, सब लड़ने के लिए तैयार हैं। फिर भी कितनी तेज़ी से ये बढ़ रहा है। हालांकि अगर विश्व की बात करें उससे हमारी बहुत स्थिति अच्छी है, क्योंकि अगर अमेरिका की बात करें तो अमेरिका में तो लगभग 6 लाख लोग संक्रमित हैं, वहीं हमारे यहाँ 10,000 लोग संक्रमित हैं। ये हमारी केंद्र सरकार और राज्य सरकारों का ही नतीजा है, जिन्होंने समय पर निर्णय लिया। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगली जो खबर है वो है WHO से। WHO ये कह रहा है कि 70 वैक्सीन्स पर काम हो रहा है, 3 जगह इंसानों पर परीक्षण भी किया जा रहा है। WHO ये कह रहा है कि कोरोना वायरस के लिए 70 वैक्सीन्स बनाए गए जिन पर काम हो रहा है, और 3 जगह जो है इंसानों पर परीक्षण जारी है। यानी कि जल्दी ही एक वैक्सीन मिलेगी, एक वैक्सीन मिल सकती है जिससे कि कोरोना वायरस को समाप्त किया जा सकता है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि इस कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया में तबाही मचा रखी है, और विश्व स्वास्थ्य संगठन ये कह रहा है कि जल्दी ही हम किसी नतीजे पर पहुंचेंगे। जो 70 वैक्सीन पर काम हो रहा है तो जल्दी ही मिल जाएगी कोई वैक्सीन, और हम भी ये चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी किसी वैक्सीन जो है वो बन जाए इसकी, जिसके कारण पूरी दुनिया में जो मौतें हो रही हैं वो रुक सकें। और ये अगर जो वैक्सीन की बात कर रहे हैं तो ये जो कैंसिनो बायोलॉजिक्स और बीजिंग इंस्टीट्यूट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी की ओर से ये दवाई बनाई जा रही है। अगर ये सफल हो गया तो फिर कोरोना वायरस को रोका जा सकेगा और वापस जो है जीवन पटरी पे आ सकता है। तो धन्यवाद दोस्तों हमारे न्यूज़ चैनल को देखने के लिए। BKJ न्यूज़ चैनल आपको हर समय सही और सटीक जानकारी देगा, कोई भी अफवाह वाली जानकारी नहीं देंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।